Welcome to the class of new playlist, new session, and the new law that we are going to cover now. This is your Hindu law, and very, very important for all the students who are practicing the law and who are preparing for next judiciary exams, who are the students of legal studies. Hindu law is basically very important law and your basic law. सो डोंट स्किप एनी क्लास. आप मेरे साथ अपना सिलेबस कवर करते जाइएगा. आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन यू ईच एंड एवरी डिटेल्ड सेक्शन हेयर एंड वी आई एम गोइंग टू कवर विद यू डिफरेंट एक्ट्स दैट आर कमिंग अंडर हिंदू लॉ. दैट इज योर हिंदू मैरिज एक्ट, हिंदू अडॉप्शन एक्ट, हिंदू सक्सेशन एक्ट, गार्जियनशिप एक्ट. सो वी आर गोइंग टू कवर दैट. This is your introduction session. I'm going to explain you what is the basic Hindu law, where this term came from, what is the history and background. So listen it carefully and फिर हम इस law को start कर देंगे. इसके हम sources को पढ़ेंगे, what are the different schools under it, and then what are the different scopes of Hindu law, different acts that are covered in it. So below you can see a official mail address through which you can get in touch with us, dear students, and this is our official number. Don't forget to send us your doubts, your queries, your suggestions to us, because that gives us lot of confidence and respect. So Hindu law, जो भी students Hindu law को पढ़ रहे हैं, अगर हम simple term में समझें तो ये एक ऐसा लॉ है जो कि सेक्शन ऑफ हिंदू पीपल को कवर करता है. अगर हम इन टर्म्स में इसको समझें, हिंदू लॉ कवरिंग द सोसाइटीज ऑफ हिंदूज, राइट. बट दिस इन टर्म्स ये सिर्फ यहीं तक ही लिमिटेड नहीं है. इसका जो स्कोप है बहुत वास्ट है. हिंदू लॉ को अगर हम समझें तो दिस इज़ वन ऑफ द बेसिक एंशियंट लॉज, जिसकी रूट्स एंशियंट इंडिया से लिंक करती है क्वाइट फ्रॉम द टाइम्स ऑफ वैदिक पीरियड. So this law has its roots from the ancient India dating back to the Vedic period. The Vedas, Hindu scriptures, contain laws and guidelines for social and moral conduct. And over the time, जब ये Vedas में हमने देखा, Hindu scriptures जब हम पढ़ते हैं, various Hindu books को अगर हम देखें, customs को अगर हम देखें जो चलते आ रहे हैं, तो वो कहीं ना कहीं हमारी societies को conduct करते हैं, हमारी societies को regulate करते हैं. तो अब एक ऐसी ज़रूरत थी जो इन सब को collectively summarize करके एक law की form में हम इसको प्रस्तुत करें. So that was the major thing कि हमने अपने ancient roots को collect किया, अपनी basic history को collect किया, various rules and conducts जो follow करती आ रही थी societies उनको cover किया, and we are now with a Hindu law that governs the various acts of Hindus. Over the time Hindu law evolved through various texts, commentaries and interpretations इसमें आते रहे हैं, amendments भी बहुत होती रही हैं, and then it came into existence. So Hindu law, as commonly understood, is a set of rules contained in several Sanskrit books, which the Sanskritists consider as books of authority on the law governing the Hindus. Hindus ko jo govern karte hain, aise rules, aise code of conducts ko hum Hindu law kehte hain. Agar aapse koi simple terms mein puche, dear students, what do you mean by Hindu law, what is Hindu law, so it is a set of rules जो कि हमने संस्कृत बुक्स से, एंशियंट अपने स्क्रिप्चर्स, एंशियंट वेदा से कलेक्ट किए हैं, एंड दे गवर्न द एक्ट्स ऑफ हिंदूज, पर्टिकुलरली हिंदू सोसाइटी. हाउएवर टुडे लेजिस्लेशन हैज़ कंसिडरेबली कर्टेल्ड द एक्सटेंट ऑफ द एप्लीकेशन ऑफ अनक्वालिफाइड हिंदू लॉ. बहुत सारी ऐसी अमेंडमेंट्स के थ्रू डिडक्शंस भी हुई हैं और एडिशंस भी हुई हैं. सो टुडे जो हमारा हिंदू लॉ एक इम्प्रोवाइज्ड हिंदू लॉ है, उसमें बहुत सारी अमेंडमेंट्स आई हैं. Now, after starting this basic history, I'm going to explain you what is now present this situation of Hindu law.
ये कहाँ कहाँ पर अप्लाई होता है, इसको हम कहाँ कहाँ पर देखते हैं. सो बेसिकली स्टार्टिंग करने से पहले स्टूडेंट्स, आई एम गोइंग टू टेल यू दोज हु आर कॉन्टिन्यूइंग फॉलोइंग माई सेशंस या मेरे साथ अपना सिलेबस कवर कर रहे हैं, दिस हिंदू लॉ इज जस्ट स्टार्टेड, दिस इज योर फर्स्ट सेशन. सो आपको मेरे साथ कॉन्टिन्यूटी बनाए रखनी है, अपना सिलेबस कवर कीजिए. इसके बाद मैं आपको सारे वो डिटेल एक्ट्स कवर करवाऊंगी, कोई भी सेक्शन मिस नहीं होगा. एंड आप अपने नोट्स मेरे साथ बनाते जाइए, बिकॉज हिंदू लॉ जो है वो इतना बेसिक इंपॉर्टेंट लॉ है जो आपको आगे हर टाइम हेल्प करेगा, आपके हर सिलेबस में आएगा. जो भी स्टेट के आप एग्जाम, जुडिशरी एग्जाम्स दोगे, वहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा. सो ये एक बेसिक हिंदू लॉ है जो कि आईपीसी सीआरपीसी की तरह इंपॉर्टेंट है. आईपीसी सीआरपी से याद आए, अभी रिसेंटली आई हैव जस्ट कम्प्लीटेड बीएसए प्लेलिस्ट, भारतीय साक्ष्य अधिनियम, जो कि इंडियन एविडेंस एक्ट को रिप्लेस करता है. हमारे जो तीन न्यू एक्ट्स आए थे, बीएसए, बीएनएसएस एंड बीएनएस, भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता. तो जो स्टूडेंट्स मेरे साथ ये अपने थ्री न्यू एक्ट्स का सिलेबस कवर नहीं कर पाए हैं, आप ये भी जाकर कवर कीजिए. ऑन द टॉप यू सी द प्लेलिस्ट ऑफ विद द लास्ट प्लेलिस्ट बीएसए. This has replaced Indian Evidence Act and very very informative sessions I have made. आप अपने notes बना सकते हैं. BNSS भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, इसका link भी आपको ऊपर दिख रहा है. That has replaced CRPC. So यहाँ पर आपको सारी criminal proceeding से related information मिलेगी. And then the last one, that is भारतीय न्याय संहिता, इसकी भी playlist आपको top पर दिख रही है. That has replaced Indian Penal Code. So very important these acts, students. I'm going to tell you, I'm telling you here because जो students अपना syllabus cover कर रहे तो इनको skip मत कीजिए, because ये जो है आपके किसी भी competitive exam का major portion cover करेंगे और इनसे question आने के chances हैं. So complete it. Now coming back to the topic, today a very large portion of Hindu law has been codified. कोडिफाइड का मतलब कि अब हमने इसको पर्टिकुलरली एक सेक्शंस में कोड ऑफ कंडक्ट रूल्स के साथ फ्रेम कर लिया है. एंड ये मेनली ऐसा क्यों किया गया है और कहाँ पर आपको ऐसे देखने को मिलता है हिंदू लॉ को, कहाँ पर कोडिफाइड किया गया, हिंदू मैरिज एक्ट में आपको देखने को मिलेगा जो हम कवर करेंगे, हिंदू माइनॉरिटी एंड गार्जियनशिप एक्ट 1956, हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956 एंड हिंदू एडॉप्शन एंड मेंटेनेंस एक्ट 1956. सो दीज आर द बेसिक फोर इम्पॉर्टेंट एक्ट्स जहां पर आपको हिंदू लॉ की एप्लीकेबिलिटी दिखती है. और ये इम्पॉर्टेंट है चारों के चारों एक्ट्स कवर करना, क्योंकि जब तक आपने अगर एक भी मिस कर दिया तो आप एक बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट मिस कर दोगे. राइट, आज सिर्फ एक इंट्रोडक्टरी वीडियो होगी, इसके बाद 2-3 वीडियोस मोर जिसमें मैं थोड़ा आपको बेसिक बैकग्राउंड हिस्ट्री हिंदू लॉ की दूंगी, और उसके बाद हम हिंदू मैरिज एक्ट द वेरी फर्स्ट से स्टार्ट कर देंगे अपना सिलेबस. एंड आफ्टर दैट गोइंग टू कवर ऑल दीज एक्ट्स. राइट, देन दीज आर द क्वाइट इंपॉर्टेंट थिंग्स दैट यू हैव टू नो एंड कीप इन योर माइंड. व्हाट आर द की प्रिंसिपल्स बिहाइंड हिंदू लॉ, हिंदू लॉ को फ्रेम करने के पीछे क्या ऐसे मेन प्रिंसिपल्स थे जो हम ध्यान में लेकर चलते हैं. द फर्स्ट इज धर्म. धर्म मीन्स ड्यूटी, राइटियसनेस, मॉरल ऑर्डर्स जो हैं हमारे, वो आपको हर लाइन में, हर एक एक्ट में देखने को मिलेंगे. वेदर इट्स रिलेटेड टू मैरिज, इट्स रिलेटेड टू एडॉप्शन, इट्स रिलेटेड टू डाइवोर्स, ओके, इट्स रिलेटेड टू पेरेंटल ड्यूटीज, इट्स रिलेटेड टू मेंटेनेंस, वेदर इट्स रिलेटेड टू सक्सेशन, गार्जियनशिप, कोई भी आप टॉपिक उठाओगे वहां पर आपको एक मॉरल ड्यूटी, मॉरल ऑर्डर्स देखने को मिलेंगे जो हमारे वेदास पीरियड से देखते आ रहे हैं, हमारे एंसेस्टर से जो हमें देखने को मिलता है, वो प्रिंसिपल्स हिंदू लॉ में क्या है, इम्प्रिंट है. ओके, यू विल सी दैट यस आवर हिंदू लॉ फॉलोज दीज प्रिंसिपल्स. फर्स्ट इज धर्म, नेक्स्ट इज कर्म, एक्शन एंड कॉन्सिक्वेंसेज. एक्शंस कुछ बताए गए हैं जो आपको करने हैं, पॉजिटिव एक्शंस भी हैं और नेगेटिव एक्शंस भी हैं. पॉजिटिव एक्शंस का रिजल्ट पॉजिटिव होगा, नेगेटिव एक्शंस के कॉन्सिक्वेंसेस पार्टीज बियर करेंगी. फॉर एग्जांपल, इफ यू आर नॉट मेंटेनिंग योर वाइफ और यू आर नॉट पेइंग मेंटेनेंस चार्जेस फॉर योर चाइल्ड और पेरेंट्स, तो आपको उसके कॉन्सिक्वेंसेस भुगतने पड़ेंगे, उसके लिए पनिशमेंट्स प्रोवाइडेड हैं हिंदू एक्ट में. सेम वे अगर आप कोई भी एडॉप्शन कर रहे हैं और अगर वो आप लीगल तरीके से नहीं कर रहे हैं, कोई लीगल फॉर्मेलिटी आपने पूरी नहीं की है, तो वो एडॉप्शन कैंसिल की कर दी जाती है, कानून की नज़र में वो एडॉप्शन मान्य नहीं है.
if you are Hindu and your first wife is living there, then if you are marrying to another woman, that second marriage is not applicable in the eyes of law. So these are the actions and consequences. कमिंग टू द थर्ड इज अहिंसा, दैट इज नॉन वायलेंस एंड कंपैशन. यस, जो हमारा हिंदू लॉ है वहां पर आपको नॉन वायलेंस एंड कंपैशन जैसा प्रिंसिपल देखने को मिलता है. सत्य, ट्रूथ एंड ऑनेस्टी, बेसिकली एवरी रिलेशन, हिंदू लॉ इज बेसिकली कवरिंग योर रिलेशंस विद द अदर पार्टी, वेदर विद इट्स योर वाइफ, योर पार्टनर, योर चाइल्ड, योर पेरेंट्स, योर एडॉप्टेड चाइल्ड. तो वो सब क्या है, एक रिलेशनशिप्स हैं. और रिलेशनशिप्स कब चलती हैं, व्हेन देयर इज अ ट्रूथ एंड ऑनेस्टी. सो सत्य शुड बी देयर इन योर रिलेशंस. इफ यू आर ऑनेस्ट, इफ यू आर ट्रूथ, ओनली दैट दैट रिलेशनशिप विल गो ऑन. अदरवाइज यू हैव टू पे कॉन्सिक्वेंसेज. इफ यू आर चीटिंग टू योर पार्टनर, टू योर वाइफ, यू हैव टू फेस द कॉन्सिक्वेंसेज. The last one is न्याय. न्याय is justice and fairness. Our Hindu law follows this principle quite deeply. Justice and fairness should be there with every party, whether it's a male or a female, child or a matured person, parents or their child. So justice and fairness is completely seen in every relation, in every duty, in every act. So with this, dear students, I hope you understood the basic background history and introductory part of Hindu law. I am going to cover this basic information with you in next few sessions, and after then we will move forward to Hindu Marriage Act 1955. Till then, keep watching, keep sharing, don't forget to subscribe. Have a nice day. Thank you.